हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल स्वाति किचन रेसिपी में। आज हम शेयर करेंगे आप सबके साथ सांभर की रेसिपी। सांभर एक साउथ इंडियन रेसिपी है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आज हम सांभर को बनाएंगे कुकर में बिल्कुल झटपट तरीके से। तो चलिए आइए सांभर बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 1 कप अरहर की दाल। इसको मैंने 2-3 पानी से अच्छे से वॉश कर लिया था। उसके बाद 10 मिनट के लिए पानी में भिगो दिया था। अब इसका पानी छानकर कुकर में डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ सब्जियां। सब्जियों में मैंने यहाँ पे लिया है 1 कटोरी ये लौकी, डाल देंगे इसको। और ये कद्दू, मैंने यहाँ सब्जियों में सिर्फ लौकी और कद्दू का ही यूज़ किया है। आप इसमें मनपसंद सब्जियाँ अपनी डाल सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे पानी मैंने डाला है लगभग आधा लीटर तक। इसके बाद डालेंगे हल्दी, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, मिला देंगे अच्छे से। और इसके बाद कुकर का ढक्कन लगाकर इसे गैस पर पकने के लिए रख देंगे। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और इसमें 5 से 7 सीटी तक पानी का वेट करेंगे। 10 से 15 मिनट हो गए हैं और दाल भी हमारी पक गई है। इसको हम थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम करेंगे सांभर को फ्राई। इसके लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाला है। हम इसमें डालेंगे राई। मैंने यहाँ पे सांभर को बिल्कुल सिंपल तरीके से फ्राई किया है। आप चाहे तो इसमें प्याज और टमाटर भी डाल सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे जीरा, मेथी, 2 सूखी लाल मिर्च, 2 हरी मिर्च, थोड़ी सी हींग और सबको अच्छे से मिला देंगे। और अब हम यहाँ पे डालेंगे करी पत्ता। करी पत्ता सांभर में बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको ज़रूर डालें। अच्छे से इसको भी मिला देंगे। थोड़ा सा हमने यहाँ पे कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया हुआ है। और अब इसमें डालेंगे हम 1 रेड का सांभर मसाला, लगभग 2 बड़े चम्मच। और यहाँ पे गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम है, नहीं तो मसाले नीचे से जल जाएंगे। मसाले हमारे यहाँ पे भून चुके हैं। अब ये पकी हुई दाल को इसमें हम डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे घुमाते हुए इस तरह से। और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम ही रखा है। इसके बाद हमने सांभर मसाला को ऊपर से भी डाला हुआ है। इससे सांभर में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरह से। और इसको अच्छे से मिला देंगे ताकि मसाले अच्छे से मिल जाएं सांभर में। और अब हम यहाँ पे डालेंगे इमली का रस। इमली को मैंने थोड़ी देर पहले गर्म पानी में भिगो दिया था और इसको निचोड़कर इसका रस निकाल लिया था। अब इसको हम ऐसे सांभर में मिला देंगे। अगर आपको खट्टा नहीं पसंद है तो आप इमली के रस को स्किप कर सकते हैं। सांभर यहाँ पे बनकर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और ये बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।